Ladies and gentlemen, please focus towards right side of the venue. और वो परेड वेन्यू के दाएं जानिब से दाखिल होता हुआ। Ladies and gentlemen, from the right, the magnificent, the lethal, the F16 Thunder. This aircraft is being flown by squad leader II PAF. The aircraft is now heading towards left side of the venue and shall be performing a maneuver called the half cubanate. मौजूद ख़वातीन हज़रात, अब पायलट आपके सामने जो मुज़ाहिरा पेश कर रहा है उसको फ़िज़ाई इस्तिलाह में हाफ क्यूबनेट कहा जाता है। इसमें तैयारे को 8 के हिंसे की तरह घुमाया गया, जिससे तैयारे की फुर्ती और चाबुक दस्ती का अंदाज़ा बखूबी लगाया जा सकता है। पाकिस्तान एयरफोर्स दुनिया की वो वाहिद फ़िज़ाइया जो न सिर्फ F16 थंडर जैसा स्टेट ऑफ द आर्ट तैयारा बजाते खुद तैयार कर रही है, बल्कि हाल ही में इस तैयारे की ताक महारत का लोहा पूरी दुनिया मान चुकी है। And ladies and gentlemen, coming from front side of the venue, you can now see the aircraft would rise up in the air for the half cubanate. और ये ख़वातीन हज़रात, अमूदी सिंध में परवाज करने के बाद हाफ क्यूबनेट का मुज़ाहिरा। ख़वातीन हज़रात, एक तैयारे की उल्टी उड़ान उसकी चीदा खसूसियात में से एक है, और इसी दिलचस्प और हैरान कुन मुज़ाहिरे के लिए अब आपके सामने स्क्वाड लीडर सिप्तैन अपने आप को तैयार कर रहे हैं। इतनी कम बुलंदी पर इन्वर्टेड फ्लाइंग करना इंतहाई महारत का मतकाजी है। अपनी निगाहें मरकूज रखिए F16 जो परेड वेन्यू के बाएं जानिब से आते हुए आपके सामने इन्वर्टेड फ्लाइंग का मुज़ाहिरा पेश करेगा। और परेड वेन्यू के बाएं जानिब से आते स्क्वाड लीडर सिप्तैन मौत और जीज के माबैन हद फासिल पे परवाज करते हुए इन्वर्टेड फ्लाइंग का ये खूबसूरत मुज़ाहिरा सलामी के चबूतरे के ऐन ऊपर से गुजरते हुए। Ladies and gentlemen, you have just witnessed the extremely demanding display of inverted flight, which shows the professional competence of Pakistan Air Force pilots. ख़वातीन हज़रात, अब आपके सामने जो मुज़ाहिरा पेश किया जाएगा वो बिलखसूस इसी तैयारे से मुंसलिक है। थंडर राइडर्स इसे थंडर टर्न कहते हैं। इस मुज़ाहिरे में पायलट पहले दाएं जानिब और फिर बाएं जानिब घूमेगा। इस मुज़ाहिरे की काबिल जिक्र बात तैयारे की तंदो तेजी है, जिसके बायस पायलट 7 से 8 गुना कशिश शक्ल की जद में होता है, मगर पाक फ़िज़ाइया के पायलट्स की कमाल महारत के वो इस कदर मुश्किल मुज़ाहिरे इंतहाई सहल अंदाज में कर गुजरते हैं। The aircraft is now performing a thunder turn. That's called agility. That's called swiftness. These maneuvers are neither stunts nor feats, but sheer professionalism, which is the hallmark of Pakistan Air Force pilots. मौजूद ख़वातीन हज़रात, थंडर टर्न को मुकम्मल करने के बाद पायलट अपने तैयारे को अमूदी सिंध में ले जाने के बाद आपके सामने बैरल रोल का मुज़ाहिरा पेश कर रहे हैं। बैरल रोल के दौरान तैयारा एक तख़य्युलाती नुक्ते के गिर्द मुसलसल घूमते हुए अपना दायरा मुकम्मल कर रहा है। Ladies and gentlemen, the disappearance of the engine sound is an indication that the pilot has pushed the throttle back to idle, reducing the speed, getting ready to fly the aircraft at the lowest possible speed for the next maneuver, the high alpha pass. ख़वातीन हज़रात, अब आपके सामने तैयारा जो मुज़ाहिरा पेश कर रहा है उसे फ़िज़ाई इस्तिलाह में हाई अल्फा पास कहा जाता है। F16 जहां आवाज़ से दुगनी रफ्तार पर परवाज़ करने की सलाहियत रखता है, वहीं ये तैयारा इंतहाई कम रफ्तार पर करार रखे अपनी परवाज़ जारी रख रहा है। और परेड वेन्यू के दाएं जानिब से आते हुए आप देख सकते हैं कि अपनी उठान बरकरार रखने के लिए एंगल ऑफ अटैक को मुसलसल बढ़ाया पाक फ़िज़ाइया की शान F16 थंडर। इंजन की गड़गड़ाहट और एग्जॉस्ट से निकलते शोले इस बात की गवाही दे रहे हैं कि पायलट ने थ्रॉटल को मैक्स बर्नर की जानिब धकेल दिया और अब अपने इंजन के जोर पर अमूदी सिंध में परवाज करते हुए मसल क्लाइंब का खूबसूरत मुज़ाहिरा। Ladies and gentlemen, you just witnessed the exotic display of muscle climb, and now the aircraft is adjusting for the final and farewell maneuver of its display today, the vertical roll. ख़वातीनो हज़रात, परेड वेन्यू के ऐन सामने से आते हुए अपने अलविदाई मुज़ाहिरे की जानिब गामज़न अमूदी सिंध में परवाज करने के बाद फिजा में कलाबाजियां लगाने का ये दिलचस्प मुज़ाहिरा वर्टिकल रोल्स। परिंदों की दुनिया का दरवेश हूँ मैं,
के शाही बनाता नहीं आशियाना। Equipped with state-of-the-art munition, F16 makes the defense of Pakistan formidable, and its presence, Pakistan Air Force Arsenal, is a symbol of nightmare for the enemy. Ladies and gentlemen, running in from the right, the ferocious, the dynamic, I present to you the F16 Falcon. और ये ख़वातीन और हज़रात परेड वेन्यू में दाखिल होता, परेड वेन्यू के ऊपर फिजा में चांदनी बिखेरता पाक फिजाइया का F16 Falcon। Today the F16 is being flown by Wing Commander Afan Aslam, who belongs to a highly decorated squadron of Pakistan Air Force. Heading towards left side of the venue, the pilot is adjusting for the first maneuver, which is called the max rate turn. ख़वातीन और हज़रात, सबसे पहले परेड वेन्यू के बाएं जानिब से आते हुए विंग कमांडर अफान आपके सामने मैक्स रेट टर्न का मुजाहिरा पेश करेंगे। अपनी निगाहें मरकूज रखिए F16 फाल्कन पर। The aircraft is now pulling up and carrying out a readjustment turn for the next maneuver and would now be performing another max rate turn from the right side of the venue. मौजूद ख़वातीन और हज़रात, परेड वेन्यू के दाएं जानिब से आते हुए अब विंग कमांडर अफान आपके सामने दोबारा तैयारी की एक मखसूस दायरे में घूमने की सलाहियत का मुजाहिरा पेश करेंगे। पाक फिजाइया अपनी फनी बर्तरी, पेशा वराना महारत और जंगी हिकमत अमली की बदौलत दुनिया में एक मुनफरिद मकाम रखती है। Engaged with full burners, turning at a full rate under 8 to 9 Gs. F16 performing a max rate turn. और ख़वातीन और हज़रात, आप देख सकते हैं कि किस खूबसूरत अंदाज में अपनी रफ्तार और अपनी उड़ान बरकरार रखते हुए एक छोटे से दायरे में परेड वेन्यू के ऊपर घूमते विंग कमांडर अफान असलम का खूबसूरत मुजाहिरा। Ladies and gentlemen, after the max rate turn, the aircraft is now heading towards left side of the venue, adjusting for the next maneuver called the Cubanate. फिजा में चंद कलाबाजियां खाने के बाद अब परेड वेन्यू के बाएं जानिब से आते हुए जो मुजाहिरा आपके सामने पेश किया जाएगा उसको फिजाई इस्तिलाह में क्यूबनेट कहा जाता है। फिजा में 8 का हिंसा बनाते हुए तैयारा अपनी तंदोतेजी की मिसाल पेश करेगा। मौजूद ख़वातीन और हज़रात, आज यहाँ मुजाहिरा करने वाले तैयारे का ताल्लुक पाक फिजाइया के नंबर 9 स्क्वाड्रन से है। नंबर 9 स्क्वाड्रन को पाक फिजाइया के सबसे पुराने और सबसे सजीले जेट स्क्वाड्रन होने का एजाज़ हासिल है। इसके अलावा दुश्मन के लिए फरिश्ता अजल समझे जाने वाले द ग्रेट MM आलम का ताल्लुक भी इसी स्क्वाड्रन से था। और क्यूबनेट मुकम्मल करने के बाद अब पायलट अपने तैयारे को परेड वेन्यू के दाएं जानिब से लेकर आएगा और अपना अगला मुजाहिरा आपके सामने पेश करेगा। Ladies and gentlemen, where the F16 has the capability to fly faster than the speed of sound, at the same time, it can fly at a very low speed. The aircraft is now adjusting to perform the high alpha pass in front of you. मौजूद ख़वातीन और हज़रात, F16 हर मौसम, हर बुलंदी और हर रफ्तार पर परवाज करने की अहलियत रखता है। और अब परेड वेन्यू के दाएं जानिब से आते हुए अपनी कम से कम रफ्तार पे परवाज करने की सलाहियत का मुजाहिरा विंग कमांडर अफान असलम आपके सामने पेश कर रहे हैं। 180 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से परवाज करते हुए सलामी के चबूतरे के ऊपर फिजा में चांदनी बिखेरते पाक फिजाइया का F16 फाल्कन। और अब इंजन की बढ़ती गड़गड़ाहट इस बात का सबूत है कि पायलट अपने ही इंजन के जोर पर तैयारे को अमूदी सिमत ले जाते हुए मसल क्लाइंब का खूबसूरत मुजाहिरा पेश कर रहा है। Ladies and gentlemen, you just witnessed an extraordinary display of muscle climb. Now Wing Commander Afan will adjust his aircraft for the final maneuver of his display today, which are the vertical rolls. परेड वेन्यू के एंड सामने से आते हुए विंग कमांडर अफान अपने अलविदाई मुजाहिरे की जानिब गामजन, निगाहें मरकूज रखिए पाक फिजाइया के F16 फाल्कन पर, जो सीधा इंतहाई बर्क रफ्तारी के साथ परेड वेन्यू की जानिब बढ़ता हुआ और ये अमूदी सिमत में परवाज करने के बाद वर्टिकल रोल्स का खूबसूरत मुजाहिरा। और वो ख़वातीनो हज़रात, सामने उफक पर रंगों की कौसे कज़ा उमड़ आई,
जो इस बात का सबूत है कि पाक फिजाइया की शेरदिल टीम अपने मुजाहिरे के लिए बिल्कुल तैयार। Pull up now. ये उठान गाजियाना, ये उड़ान फातिहाना, तेरे शाहपरों के नीचे ये जमीन ये जमाना, इसी शान से उड़े जा ज़ा सितारा ता सितारा। Ladies and gentlemen, the 7 aircraft are now adjusting for a linear bombers. Sharebill, stand by for break. Break, now. Ladies and gentlemen, the Sherdils soaring the sky, separate and independently, like falcons. Lead off, smoke off. ख़वातीनो हज़रात, शेरदिल टीम पूरी दुनिया में अपने मखसूस नाम और अंदाज की बदौलत जानी जाती है। After the split, number 8 squad leader Uzair will enter the venue from the left side to perform a high G turn, followed by Derry roll. और परेड वेन्यू के बाएं जानिब से शेरदिल 8 स्क्वाड लीडर उज़ैर 650 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से परवाज करते हुए ये आपके सामने हाई जी टर्न का एक दिलकश मुजाहिरा। If you look closely, you will be able to observe the sustained turn rate of K-8 aircraft. During this turn, the pilot is undergoing acceleration of 6 Gs. All this requires utmost fitness, good flying skills, and extreme vigilance of the pilot. और परेड वेन्यू के ऊपर हाई जी टर्न मुकम्मल करने के बाद पायलट आपके सामने डेरी रोल का मुजाहिरा पेश कर रहा है। Ladies and gentlemen, now from the right, Sherdil 9 squad leader Zubair Khalid will enter the venue for the next maneuver called the aileron roll. परेड वेन्यू के दाएं जानिब से इस वक्त शेरदिल 9 अपने अगले मुजाहिरे के लिए दाखिल हो रहे हैं। इस मुजाहिरे को फिजाई इस्तिलाह में एलेरॉन रोल कहा जाता है। एलेरॉन रोल के दौरान तैयारा अपने मदार में घूमते हुए अपनी चाबुक दस्ती का मुजाहिरा पेश करेगा और ये खूबसूरत मुजाहिरा एलेरॉन रोल का। Ladies and gentlemen, from your right, Sherdils will now run in for a formation barrel roll. This is one of the most demanding maneuvers to execute in a formation, as all the aircraft are continuously rolling, pitching and yawing. मौजूद ख़वातीनो हज़रात, परेड वेन्यू के दाएं जानिब से दाखिल होते हुए शेरदिल्स बैरल रोल का मुजाहिरा पेश करेंगे। Pull up now. अजरक के जितने रंग हैं मेरे परों के संग हैं, तारे फलक के दंग हैं, मेहरान की आबोताब हूँ, शाही हूँ उकाब हूँ, बेमिसलो लाजवाब हूँ। ख़वातीनो हज़रात, बैरल रोल का दिलकश मुजाहिरा आपकी निगाहों के सामने। और अब बैरल रोल के बाद परेड वेन्यू के अकब से इंतहाई बर्क रफ्तारी के साथ दाखिल होंगे शेरदिल 7 जो आपके सामने टेल स्लाइड का मुजाहिरा पेश करेंगे। Ladies and gentlemen, from behind the venue, number 7 will appear to perform a tail slide. दिल थाम के बैठिए, शेरदिल 7 किसी भी लम्हे परेड वेन्यू पे नमूदार हुए चाहते हैं। Right above the dais, number 7. Pulling out. Number 7 is pulling up with engine throttle back to idle. He will reduce his speed to 0 in vertical flight. Come to a standstill and let its nose tip over, virtually falling out of the sky. Following this, number 7 will switch smoke, reverse its direction towards the dais, gain speed in excess of 800 kilometers per hour, and will perform a 6G pull-out from the dive. और ये अपनी उठान की मेराज पे पहुंचने के बाद सीधा जमीन की जानिब आते हुए अपनी रफ्तार को बतदरीज बढ़ाते चले गए। और अब सलामी के चबूतरे की जानिब गामजन शेरदिल 7 का सदर पाकिस्तान को सलामी देने का खूबसूरत अंदाज। नाज़रीन, अब आपके सामने जो मुजाहिरा पेश किया जाएगा वो देखने में जितना दिलचस्प, करने में उतना ही खतरनाक। परेड वेन्यू के बाएं जानिब से ट्विस्टर का मुजाहिरा। Ladies and gentlemen, as the name suggests, twister is a maneuver in which an aircraft will continue to roll around the entire formation while maintaining precise parameters. Now the 6-ship formation is coming from the left side of the venue with number 4 squad leader Junaid. That would be performing twisters around the formation. सितारों से आगे जहां और भी हैं,
मुल्क के इम्तिहान और भी हैं। तू शाही है, परवाज़ है काम तेरा, तेरे सामने आसमान और भी हैं। Getting course for Shaheen break. Ladies and gentlemen, in a few moments from now, directly in front of you, above the horizon, number 7, Wing Commander Hamad, number 8, Squad Leader Uzair, and number 9, Squad Leader Zubair will run in to perform the Shaheen break. While flying in a close formation, number 8 and 9 will snap inwards and cross within a few feet from each other, while number 7 emerging from within. This high G maneuver is basically used in air combat. Ladies and gentlemen, right in front of you. और वो ख़वातीनो हज़रात सामने उफ़क़ पर फिज़ा में रंग बिखेरते शेरदिल 7, 8, 9 अपने अगले मुजाहिरे शाहीन ब्रेक के लिए बिल्कुल तैयार। 8 and 9. Shaheen break. Now. Ladies and gentlemen, the Shaheen break. फिज़ाओं में हैबत की यलगार हम। Sheldon 4. Ladies and gentlemen, now the Sherdals are adjusting for the final and traditional bombers. Unlike other aerobatic teams of the world, Sherdals are the flying instructors of PF Academy who perform these air displays in addition to their primary task, which is imparting flying training. ख़वातीनो हज़रात ट्रेन के एन सामने से आते हुए शेरदिल टीम अपने अलविदाई मुजाहिरे की जानिब गामज़न निगाहें मरकूज़ रखिए। सब्ज़ हिलाली परचम के अक़ब में फिज़ा में सब्ज़ हिलाली परचम के रंग बिखेरते। Pull up, now. और ये ख़वातीनो हज़रात शेरदिल टीम एक दूसरे के हम आहंग, एक दूसरे के हम रका, कायद के फरमान, ईमान, इत्तेहाद और तंजीम की अमली तस्वीर बने अपने अलविदाई मुजाहिरे की जानिब गामज़न। Stand up. Ladies and gentlemen, the bombers. Sherdals spreading in 6 different directions with the leader passing over the dais, giving salute to the chief guest.